आपको यदि सर्दी खांसी नहीं छूटता है, बहुत दिन से सर्दी खांसी है, इसका लास्ट उपाय देखिए। ये विक्स है, चाहे जो भी कंपनी का हो, आप ले लीजिए, ऐसे निकालिए। देखिए गर्म पानी है, इसमें इसे डाल दीजिए, ऐसे डालिए विक्स। इसका जो भाप है ना, अपने नाक में और मुंह में लगाइए। कैसे लगाइएगा वो भी दिखाते हैं। कम्बल लीजिए, ऐसे रुक, कम्बल लेके इसे ढक लीजिए। अंदर में 10 से 15 मिनट, जब तक पानी ठंडा हो तब तक अपना भाप लगाते रहिए। 3 से 4 दिन लगातार इसको भाप लीजिए। आपका पूरा खांसी, जो भी कफ होगा अंदर बना हुआ, सब गिरा देगा और पूरा मन फ्रेश हो जाएगा और खांसी भी रुक जाएगा। देखिए बिना रुपया का दवाई है, इसको करके देखिए, इतना अच्छा लगता है।